बे गिर गए, बे गिर गए वैसे ही भागे हुए कुत्ता से। चलो ठंड हो गई है, अब तो घर पे चले जाड़ो होगा। और बैठ ले कैसे जाड़ो, ठंड ठंड सर्दी लगा लगी है तो बंद तो कहीं जाड़ो। हाँ तो भाई से जाड़ो ही कहते, चलो घर हैं जाड़ो। गई थी कहते लोग। तुम जो मेरी वीडियो लाइक कमेंट शेयर नहीं करते हो ना, इसको ही शास्त्रों में क्या कहते हैं, छल कपट। अरे यार हटाओ। तो हेलो दोस्तों, आप मेरी जो वीडियो लाइक कमेंट शेयर नहीं करते हो ना, उसको ही शास्त्रों में छल कपट कहते हैं। क्यों, मैंने सुना है नया साल आने वाला है क्या? अपने घर पे भी आने वाला है? आने वाला है भाई। मैं तो खाना वाना नहीं बनाने वाली, बाहर से मंगवा लूंगी। क्यों, मैंने सुना है कि नया साल आने वाला है, अपने घर भी आने वाला है क्या? हाँ आने वाला है। तो भाई मैं तो खाना वाना नहीं बनाने वाली हूँ। नहीं जाओ, मिस्टेक है। हाँ। तुम जो मेरी वीडियो लाइक कमेंट शेयर नहीं करते हो ना, शास्त्रों में इसको ही छल कपट कहते हैं, समझे? हेलो दोस्तों, देखो हम एक बार में लिफ्ट में कितने लोग आ चुके हैं। बाय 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 बाय। तो हेलो गाइस, ये लोग सब हमारे घर पे आए थे मेहमान, जो अभी जाने वाले हैं। अभी भी विदाई हो चुकी है, शादी में आए थे सब लोग। गाइस आप सभी देख सकते हैं, ये अपने अपने घर जा रहे हैं, सारे जा रहे हैं और मामा मैंने कहा लो 5 को तो मैंने बोली लिया मोबाइल ले लिया। आगे दोनों आ रहे जी। तुम इतने जल्दी जल्दी क्या को खा रही हैं? आराम से खा लियो, और अटक जाओ। मैं बिना 9 तक आई हूँ तो मैं खावे की पड़ रही है बहु मेरे को। कौन है रे? बस बहुत है। तो हेलो गाइस, ये देखो सारे हमारे यहाँ पे मेहमान आए थे, वो जाने वाले हैं। दोनों की कैमरा बंद करो। इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर करो कि उन लोगों तक जरूर पहुँचे जो ये सोचते हैं ना कि हम बहुत बड़े स्टार हैं, कोई हमारे जैसा नहीं है, तो वो हमारी दम पे उठे हैं। उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाओ और उनको महसूस कराओ कि ये लोग पब्लिक की दम पे ऊपर उठे हैं, जो आज हमको देखना तक नहीं चाहते। हम पब्लिक ही इतनी मूर्ख है जो ऐसे लोगों का साथ देती है। क्या बोला? क्या गलत बोला उनने? हम जैसे, अगर तुम जैसों के यहाँ पे सपोर्ट के लिए जाते हैं ना, तो तुम लोग हम लोगों को चूतिया समझते हो। कुछ गलत नहीं बोला। इसीलिए जो करना अपनी मेहनत से करना है। जो क्रिएटर को घमंड है ना कि हमारे पास आते हैं ये लोग, तो वो हमारी दम पे ही ऊपर उठे हैं,
जो कि आज हमको पलटकर देखना तक नहीं चाहते। आई बात समझ में? कुछ गलत नहीं बोला इन बहन ने, बहुत अच्छा बोला है। और मैं तो कहती हूँ आज के बाद किसी के पास मत जाओ, भाड़ में जाओ सब लोग, और सपोर्ट भी करना बंद करो। जनता को कोई मतलब नहीं है इतने किसी के। अगर पहले तो बोल गाने बनाएंगे, फिर बोलेंगे हमारे गाने पे सभी लोग सॉन्ग बनाओ। जब बनाते हैं तो तुम लोग सपोर्ट ही नहीं करते हो, है? और खुद तुम लोगों की रीच काउंट डाउन नहीं हो जाए हमारी वजह से, है ना? तो इसलिए हम तो भाई किसी के गाने पे कोई रील नहीं बनाने वाले। हम अनिल रावत भाई की वीडियो पे मैंने इतने सारे सॉन्ग, इतने सारे वीडियो बनाए, उन्होंने कभी मेरी वीडियो को पलट के नहीं देखा, ना कभी कमेंट किया है, ना कभी उन्होंने मेरी वीडियो को मेंशन किया है, बिल्कुल भी। पता नहीं उनके फॉलोवर्स मेरे पास आ गए, घट गए तो बेचारे वो फेमस से अनफेमस हो जाएंगे, क्या मतलब मैं फेमस हो गई फिर। इसीलिए इतनी गंदी सोच वाले लोगों को अब कभी वीडियो नहीं बनानी है, समझना। और इस वीडियो को इतना शेयर करो मेरे दोस्तों, मेरी। तो हेलो दोस्तों, इतना तो मैंने मान लिया है कि आज की दुनिया में कोई किसी का सपोर्ट नहीं करने वाला है। जो कि प्रीति दीदी ने वीडियो बनाई थी, बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। ये सब जो उनने बोला है ये मैं भी बोलना चाहती हूँ, लेकिन मैं क्या ही बोलूँ, बोल दिया एक में बहुत है। लेकिन ये जो इतनी सेलिब्रिटी जो ऊपर आसमान की बुलंदियों पे छा रहे हैं, ये हम जनता की सपोर्ट से है। अगर हम लोग सपोर्ट नहीं करेंगे ना तो इनकी आईडी माइनस में चली जाएगी। फिर बोलेंगे सब लोग हमको सपोर्ट करो, हमारी स्टोरी लगाओ, ठीक है ना? तो इसीलिए हम छोटों की, हम ये नहीं कह रहे कि हमको इतना ज़्यादा सपोर्ट दो, पूरा ध्यान हमारी तरफ दो, इतना नहीं कह रहे। हम सिर्फ इतना कह रहे हैं कि कभी कभी तो हमारी स्टोरी डाल लिया करो। इतना सा डालने से तुम्हारी रीच डाउन नहीं हो जाएगी, तुम फेमस में से कहीं छोटे नहीं बन जाओगे। तुम सब लोगों की औकात तो हमने देख ही ली, कितने पानी में हो तुम सब लोग। देख लो उन्हें क्या कह रहे थे। किसी के पास बार बार मत जाओ कि आप मुझे सपोर्ट करो, इसमें बेइज्जती है और उसके अलावा कुछ नहीं। बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर के पास लोग जाते हैं बट वो बोलते हैं आज मुझे टाइम नहीं है, मेरे सर में दर्द हो रहा है, आज हम वीडियो नहीं बना सकते, आज हम ऐसी जगह जा रहे हैं। सुबह से इतने लोग मिलने आ चुके हैं, हम क्यों मिले? ये वो बेइज्जती हो गई ना। इसलिए खुद इतने काबिल बनो ना कि लोग तुम्हारे पास। तो हाय फ्रेंडा, कौन सी गलत बात कह दी बंदी ने? एकदम सही कहा है। तुम्हारे ऐसे लोग जो हाय फ्रेंडा करते थे ना, आज घमंड करते हैं इस बात का, ठीक है? तो वो बंदी बिल्कुल सही कह रही है, कोई गलत नहीं बोल रही है, ठीक है? कि ना सपोर्ट मांगते किसी बड़ी आईडी से तो बंदे है ना चूतिया समझते हैं उसको, और हम क्यों सपोर्ट करें? हकीकत बात बोली उसने, बिल्कुल सही। इसलिए आज तक अपन भी किसी के घर पे किसी के द्वारा नहीं गए सपोर्ट के लिए कि हमें सपोर्ट करो। जो भी कमाया अपने मेहनत से कमाया, हम कभी कहीं नहीं गए। मैं सभी भाई बहनों से कहती हूँ मेहनत तुम्हें खुद करना है, कोई एक दिन कर देगा दूसरे दिन नहीं करेगा। मेहनत खुद करो, खुद रंग लाओ और खुद उस लायक बनो जो तुम्हारे पास है, ना कि तुम किसी के पास जाओ। क्योंकि किसी के पास जाना आदमी अपने आप को भाव देता है, पर ये भूल जाता है कि बढ़ाने वाले हम तुम ही है। इन लोगों को यहाँ तक पहुँचाने वाले ये आए फ्रेंडा वाले और ये सब घमंडी है, सब भूल जाते हैं कि इनको बढ़ाने वाली कौन है, कौन पब्लिक ही है। फिर भी ये पब्लिक को कहीं ना कहीं कभी भूल जाते हैं, पर ये नहीं पता पब्लिक ही काम आती है। जब इनका कोई गाना सब आता है, हाय गाइस हमारा न्यू सॉन्ग आया है प्लीज़ हमें सपोर्ट करो, हाय गाइस हमारी मूवी आई है प्लीज़ हमें सपोर्ट करो, तो फिर किससे सपोर्ट मांगते हैं? हम जैसे लोगों से, आम इंसानों से। तो भीख तुम लोग मांगते हैं, हम लोग नहीं मांगते हैं। राम राम सभी को। हेलो दोस्तों, तो गोभी टमाटर मूली ले, मूली गोभी मटर आलू ले, गोभी टमाटर मूली ले बनेगा। ऐसी मत पीछे
ये पैर में लगाएंगे।